ये है दुनिया का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट कैरियर द यूएसएस गेराल्ड आर फोल्ड। इसके साइज और इसकी पावर के बारे में जानकर तो मेरे होश ही उड़ गए। तो आपके कैसे नहीं उड़ेंगे। सबसे पहले इसकी लेंथ 1092 फीट है, यानी 3 अमेरिकन फुटबॉल फील्ड्स के जितना बड़ा। इस पर जगह इतनी ज्यादा है कि ये 75 एयरक्राफ्ट कैरी कर सकता है और इस पर 4500 से भी ज्यादा लोग काम करते हैं। इतने बड़े और भारी एयरक्राफ्ट कैरियर को पावर देने के लिए इसमें 2 A1B न्यूक्लियर रिएक्टर्स लगाए गए हैं। इसके अलावा फायर पावर के लिए इसमें सरफेस टू एयर मिसाइल्स जैसे RIM-7C स्पैरो, RIM-160 और M2 मशीन गन्स लगाई गई है। अब इसके खर्चे की बात कर लेते हैं तो यूएस ने इसे बिल्ड करने में $13 बिलियन से भी ज्यादा लगा दिए थे, जो कसम से बहुत ज्यादा है।